भाई पहले वाला वीडियो देखो यार, अभी देखो क्या होता है। मेघा, तुम इस समय कहाँ हो? अरे सर कैब में हूँ, ये कैब वाला मर की गाड़ी चला रहा है। अरे सर आ रही हूँ सर, वो आज लेट हो गई थी सर, मैं बस आ रही हूँ सर, आपके पास ही आ रही हूँ। तुमने रोजाना लेट आने का जो है बहाना, कोई ना कोई बहाना चाहिए होता है तुमको। सर मुझे लूज मोशन हो गए थे सर, अब बंद तो मेरे भाई अपने बाप को चूतिया बना रही है, बाप को बोल रहे हैं सर को चूतिया बना रही है यार, देखो भी। सर मैं करती हूँ बात आपसे, बाय सर बाय। ठीक है बाय, जल्दी आओ। बाय। ये कैसे गाड़ी चला रहे थे तुम दोनों? पता नहीं ये लड़की कहाँ चली जाती है और इसको अपनी नौकरी का ख्याल नहीं है। हम दो आज इसकी खबर लेते हैं। सर को शक हो जाता ना तो दिक्कत हो जाती। रुक जा बेटा, अगर तूने मुझे इग्नोर मेरे किया भाई तो इन लोग आने के वाले साथ सोमवार क्या को तेरा करना चाहिए सर्वनाश आप हो लोग जाएगा खुद और अगर बताइए।